बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू अदर वीडियो। आज हम आपको दिखा रहे हैं जी कि किस तरह छुरियां और कैंची तेज़ किए जाते हैं। और आज ये नई टेक्नोलॉजी है कि मोटरसाइकिल की मदद से किस तरह तेज़ किए जाते हैं, ये हम आपको दिखाते हैं जी। वीडियो को पूरा एंड तक वॉच कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको बड़ा नॉलेज मिलेगा। जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी जल्दी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें